अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, आज का व्लॉग करते हैं शुरू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे, मज़े में फिट फाट होंगे। अभी मौजूद हूँ इस टाइम अपने घर में और सुबह के तकरीबन 11 बज चुके हैं या बजने वाले हैं। मौसम काफ़ी अच्छा है, बारिश का मौसम है। हल्की हल्की फुहार पड़ रही है बाहर। Hey there. Subscribe to my channel and also press this bell icon. रात थोड़ा देर से सोया, आप सब कैसे हैं कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। अभी चलते हैं बाहर, थोड़ा देखते हैं क्या सूरत हाल। फ्रेंड्स, इस टाइम हम आ चुके हैं बाहर और ये बाहर की सूरत हाल है जो आप देख सकते हैं। हल्की हल्की बारिश बरस रही है की दुकान और पानी हल्का रोडों पे खड़ा हुआ है। इस टाइम हम मौजूद है कादरी मौसम की अपडेट दूंगा ना, तो थोड़ा सौदा भी लेना था घर के लिए। तो आप देख सकते हैं हल्की हल्की फुहार पड़ रही है। ये हल्की हल्की फुहार पड़ रही है। तो फ्रेंड्स, अभी बाहर से आ चुका हूँ घर में और थकावट हो रही है काफ़ी। बारिश का मौसम है, बारिश की वजह से। तो आज की ये सूरत हाल अहवाल है। अच्छा, इस टाइम अपने रूम में हूँ मैं। Hey there. Subscribe to my channel तो and फ्रेंड्स, also press this bell icon. जो मानसून का जो सीज़न चल रहा था उसका लास्ट स्पेल बताया था आज, जो हल्की हल्की फुहार अभी तक पड़ रही थी और अब इस टाइम दोपहर के 12 बजने वाले हैं और सूरज निकल चुका है, रोशनी आ गई है, लेकिन इम्कान फिर भी है बारिश का। तो ये था आज का व्लॉग और अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। इंशाअल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।